इसमें थोड़ा सब्र करना है, थोड़ा देर लगे, लेकिन हीटिंग बहुत ज़्यादा नहीं रखना है। हीटिंग ज़्यादा रखोगे तो सब पिघल जाएगा। देखो सही सलामत निकला है, ये टूटा भी नहीं है। हीटिंग ज़्यादा रख दोगे, एयर ज़्यादा रख दोगे तो ये टूट जाएगा, सही सलामत नहीं निकलेगा और हो सकता है आपका ट्रैक भी फट जाए। अब इसको थोड़ा साफ सुफ कर लेने का।